टेरिफाइलिन 300 मिलीग्राम, जिसके अंदर इटोफाइलिन 231 मिलीग्राम के अंदर होता है। थियोफाइलिन 69 मिलीग्राम के अंदर होता है। एक स्ट्रिप में टोटल 30 गोली आती हैं, जो कि जाइडस कंपनी बनाती हैं। इसका एमआरपी 62 रुपये होता है। यह एक ब्रोंकोडायलेटर मेडिसिन है, यानी सांस की नालियों को चौड़ा करने का काम करती हैं। इसे मुख्य रूप से रेस्पिरेटरी सिस्टम से जुड़ी बीमारियों में प्रयोग किया जाता है। इसका इस्तेमाल अस्थमा, दमा, सांस फूलना, घरघराहट, सांस लेने में दिक्कत, इन सब में होता है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, लंबे समय तक खांसी और बलगम होता है, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। COPD डिसीज में इसका इस्तेमाल होता है। फेफड़ों की बीमारी जिसमें सांस लेने में कठिनाई होती है, उसमें भी इसका इस्तेमाल होता है। एम्फाइसीमा, फेफड़ों की इलास्टिसिटी कम होने की वजह से सांस नहीं आती, उसमें टैबलेट काम करती है। ब्रीदिंग ट्रबल ड्यू टू एयरवे ब्लॉकेज में भी ये टैबलेट काम करती है।